Remember, children, yesterday when we were speaking about Mrs. and Stiles experiment, I had said that whatever content I've taught you today, tomorrow I'll be showing the animation of the same. So first let us see it. Just a minute, children. Now, children, yesterday I had told you that I'll be showing the animation how actually Mrs. and Stiles had done the experiment so that you get a revision kind of it, which would be the third revision because yesterday I taught you using presentation. And then again, there was an animation which I did not allow you to hear, but I had explained you in the second time. And this is the third time you'll be just visualizing it with sound so that whatever yesterday I taught you will be very clear to you. And if at all any doubt and difficulty still remains, you can anytime approach me. After this, we'll be starting with a new concept for today, which is very important. And you have to be very, very attentive for that concept. For now, we just observe this. Let's begin. Once it was proved that DNA was the primary genetic material in the living system, it was natural to conclude that DNA replicates as a molecule qualifies as genetic material only if it replicates. Scientists Watson and Crick, who in 1953 had proved that DNA had a double helical structure, had also suggested a probable scheme for the replication of DNA. Children, I just want one response from you. Anyone can answer me. You all can hear the sound of the video? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. So I'll play. According to their proposed scheme, the two strands separated and acted as a template for the synthesis of two new complementary strands. After the replication process was completed, each DNA molecule would end up with one parental strand and one newly synthesized strand. That is why this DNA replication scheme was referred to as semi-conservative. In 1958, to find conclusive evidence for this scheme of semi-conservative DNA replication, experiments were conducted by scientists Matthew Meselson and Franklin Stahl on bacteria Escherichia coli, or E. coli, a bacteria that divides every 20 minutes. Meselson and Stahl grew E. coli in a medium that had NH4Cl15 isotope as the only nitrogen source. N15 isotope is a heavy isotope of nitrogen, but it is not radioactive. Many generations of E. coli were bred in the same medium, which was not too hard to achieve, since a new E. coli generation arrived every 20 minutes. As a result, newly synthesized DNA too had the N15 isotope as a constituent of purines and pyrimidines. This new heavy DNA molecule was distinguished from normal DNA by virtue of its high density while being extracted via centrifugation in a cesium chloride or CSCL density gradient. Children, here you can see the two test tubes. After centrifugation,
centrifugation, you can see that heavy, that was N15, is coming down, and N14, which is light, goes up normally. So let's see what happens with the experiment. Later, E. coli cells were transferred into a medium with normal NH4Cl14 isotope. After the cells multiplied, their DNA was extracted and separated independently in CSCL gradients to record the density of DNA. It turned out that DNA extracted from the first replication of DNA extracted by a centrifugation in a cesium chloride or CSCL density gradient. Later, E. coli cells were transferred into a medium with normal NH4Cl14 isotope. After the cells multiplied, their DNA was extracted and separated independently in CSCL gradients to record the density of DNA. It turned out that DNA extracted from the first progeny of E. coli after the transfer from the N15 isotope to the N14 isotope medium had an intermediate density. It was referred to as... I had spoken about the intermediate. I said after 20 minutes when N15 mein se N14 mein dale hue organism ka DNA nikala gaya aur usko density gradient mein dala gaya to uska jo DNA tha intermediate density diya usne, beech wali density, na higher na lower. Iska matlab ek strand high hoga, ek strand low hoga. To ek jo old tha wo high density ka tha aur ek jo high tha wo low density ka tha. Is tarike se kya ho gaya, to intermediate strand bana tha as hybrid DNA. The next generation of E. coli, which was born after 40 minutes. Now focus on 20 minutes ka ho chuka hai, 40 minutes mein kya ho raha hai. Just see, after more 20 minutes, ab wo do ek cell ke do cell bane the, wo dono cell abhi replicate hone wale hai, alag alag. Had equal amounts of hybrid DNA and light DNA. Thus, the findings of the Meselson and Stahl experiment established the validity of what... Now you can see this. You can see this here. It started with this. The new came, isn't it? In the first generation, like that. Meselson and Crick's theory of the semi-conservative DNA replication scheme. Similar experiments were further conducted in higher organisms such as plants and human cells to prove the same. One such experiment was conducted by Dr. J. Herbert Taylor and his colleagues in 1958. We are not interested with these plants. We were just interested with the semi-conservative replication by Meselson and Stahl. Okay? So this was about yesterday's part which was remaining. We are moving ahead, children. I am moving ahead with today's part. Okay? Now listen to me very carefully. I want everybody is there with me. Just say yes if you at all you are there. Yes. Okay. Yes. Okay. That means you can. Yes. Fine. Stop it. Now you can mute yourself now. Okay. Now come to my point. What I'm right now going to say. Okay. Let me just on my video. Now children, today what I'm going to discuss is the same chapter as we know, but we are going to go to the next concept of the same chapter, molecular basis of inheritance chapter. Next concept what I'm talking is, I'm going to talk about central dogma of protein synthesis today. In that I'm going to focus more over on transcription. Now let's see what all things are under this concept, okay? So let's talk about the first most important thing when I'm talking about central dogma of protein synthesis. What is central dogma of protein synthesis? To talk about this central dogma of protein synthesis, children, what is protein synthesis? Sabse pehle
थोड़ा इसका डिटेल्स एक अपने लैंग्वेज में हम बात करने की कोशिश करते हैं तो इसको आपको समझ में अच्छा आएगा. ओके, टेल मी दैट इफ आई एम सेइंग प्रोटीन मींस व्हाट अकॉर्डिंग टू यू. प्लीज इंटरेक्ट विद मी राइट नाउ. आई वांट यू ऑल टू इंटरेक्ट विद मी. अमीनो एसिड्स, चेन ऑफ अमीनो एसिड्स. ओके, चेन ऑफ अमीनो एसिड. इफ आई एम टॉकिंग बॉन्डेड विद पॉलीपेप्टाइड बॉन्ड. ओके ओके, इट्स अ चेन ऑफ पॉलीपेप्टाइड चेन आई कैन सी. ओके फाइन. But children, where these proteins are present in any eukaryotic cells? Any example? One single example. In any eukaryotic cell, let's take human beings. Proteins कहाँ पे हैं? हमारे केस में. Nobody? Bones, skin. Calcium. Hair. And many other, even in our stomach and all, we need a various, during digestion, we need so many enzymes. All enzymes are proteins, right? Isn't it? Yes or no? Yes. Okay, very good. So that means in our entire body, various places proteins are required, right? Our hair keeps on growing, isn't it? So protein continuously forming. Then when a digestion occurs, so digestion humne study kiya hai. डाइजेशन होते होंगे हमें इतने सारे एंजाइम्स लगते हैं सारे प्रोटीन के बने हुए तो हर बार वो एंजाइम वैसे के वैसे रहते क्या स्टमक में या बॉडी डाइजेस्टिव ट्रैक में नहीं जब रिक्वायर्ड है वो प्रोड्यूस होते इजंट इट तो ये इंफॉर्मेशन कहाँ पे ये इंफॉर्मेशन कहाँ होगी कि जब एंजाइम की जरूरत है वो बन रहा है या जब प्रोटीन की जरूरत है वो प्रोटीन बन रहा है तो ये प्रोटीन बनने के लिए इंफॉर्मेशन कहाँ है ह्यूमन बॉडी में इंफॉर्मेशन कहाँ है ह्यूमन बॉडी में आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर वेयर मस्ट बी दिस इंफॉर्मेशन ये प्रोटीन अभी क्वेश्चन इज कि अगर एंजाइम लग रहा है मेरे स्टमक में अभी मैंने खाना खा लिया अभी मुझे पर्टिकुलर एंजाइम की जरूरत है मेरे बॉडी में तो दैट एंजाइम गेट सिंथेसाइज्ड राइट फ्रॉम वेयर दैट एंजाइम कम्स फ्रॉम उसको इंफॉर्मेशन कौन दे रहा है कि अभी बनो See children, that all information is in on your DNA. Okay, the information for making any kind of protein is in the DNA. वो DNA पे जो आपके लंबा DNA है, वो उसपे particular genes होते हैं. And genes are made up of internucleotides. You know, so every gene is responsible to code one specific protein. Every gene on a DNA is responsible to produce a particular protein. अब जब मैं यूकैरियोटिक की बात कर रही हूँ मतलब बी ह्यूमन बींग्स तो हमारे केस में क्या होता है हमारे केस में लंबे डीएनए में बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट जीन्स होते हैं तो एक पर्टिकुलर जीन एक पर्टिकुलर प्रोटीन कोड करता है सपोज आई विल जस्ट शो यू वन बाय ड्रॉइंग लेट्स टॉक अबाउट दिस ओके से आई हैव ड्रॉन दिस इज माई डीएनए और इतना पार्ट डीएनए का एक जीन है इतना पार्ट अनदर जीन है ये another gene ya another gene so every part this say let's take let me admit the people are coming late I just get very annoyed huh? okay now suppose this part I'm talking about so this part of dna so this part of dna which is one gene is responsible to give you one protein same with this particular part of dna is one another gene which is responsible to give code for another protein say this part was responsible for giving protein which is making an enzyme called as peptidase let's take that enzyme okay to usi tarike se har ek part of dna jo hum fragment of dna ko hum gene kehte hain wo fragment of dna is responsible to give one particular protein okay अब इसके अलावा चिल्ड्रन एक और इंफॉर्मेशन आपको मैंने अभी तक कंसेप्ट में नहीं गई हूँ क्योंकि ये बेसिक से ये समझाने तो मैं क्या बोल रही हूँ आपको कुछ भी नहीं समझ में आया सो फोकस ऑन ईच एंड एवरी वर्ड ऑफ माइन ना चिल्ड्रन तो अब मैंने कहा कि एक फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए जो रहता है वो एक पर्टिकुलर जीन होता है यूकैरियोटिक के केस में वो पर्टिकुलर प्रोटीन कोड करता है और वो पर्टिकुलर प्रोटीन कहाँ पे भी रिक्वायर्ड होगा वहां पे वो यूज हो जाएगा ओके हमारे बॉडी में जैसे कि मैंने डाइजेस्टिव ट्रैक का एक एग्जाम्पल दिया मैंने कहा प्रोटीनेज एंजाइम है वो हमारे बॉडी में अगर लग रहा है तो वो पर्टिकुलर एंजाइम सिंथेसाइज होगा ये डीएनए के अंदर न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है और डीएनए के अंदर एक फ्रैगमेंट है वो प्रोटीन कोड करने की इंफॉर्मेशन कैरी करता है तो ये
इसे हम कहते हैं एक्चुअली यूकैरियोटिक के केस में बहुत सारे फ्रेगमेंट्स है डीएनए, बट प्रोकैरियोटिक की अगर बात करें, जैसे कि हम बात करते हैं डीएनए इन बैक्टीरिया, वो उनके पास बहुत सारे फ्रेगमेंट्स नहीं होते डीएनए के, उनके पास एक ही फ्रेगमेंट है क्योंकि उनका डीएनए बहुत छोटा होता है, और वो एक फ्रेगमेंट ही, अगर मैं सपोज मैं अभी यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ एक फ्रेगमेंट, इतना ही है उनके पास, वो एक फ्रेगमेंट में ही उनके पास वो सारे स्ट्रक्चरल जीन है जो अलग अलग प्रोटीन कोड करते हैं, एक ही फ्रेगमेंट से ये एक प्रोटीन कोड करेगा, ये एक प्रोटीन कोड करेगा, ये एक प्रोटीन कोड करेगा, इस तरीके से एक ही फ्रेगमेंट बहुत सारे प्रोटीन कोड करते हैं। तो इसीलिए ये डीएनए जो प्रोकैरियोट का है इसे हम कहते हैं पॉलीसिस्ट्रॉनिक, रिमेंबर दिस, डीएनए ऑफ अ प्रोकैरियोट इज पॉलीसिस्ट्रॉनिक। क्यों उसे पॉलीसिस्ट्रॉनिक कहा जा रहा है, क्योंकि जो डीएनए प्रोकैरियोट में होता है उनके पास बहुत सारे फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए नहीं है, एक ही डीएनए, और वो एक ही डीएनए सारे काम कर लेता है, उनके बॉडी में जो भी एंजाइम लग रहे हैं जो भी, वो एक ही डीएनए के पास छोटे छोटे पार्ट में वो सारे प्रोटीन कोड करता है एक ही टाइम। वैसा हमारे केस में नहीं होता, यूकैरियोट्स में नहीं होता, हमारे लंबा डीएनए हमारे पास एक एक फ्रेगमेंट है जीन का, और एक फ्रेगमेंट पूरा का पूरा एक प्रोटीन कोड करता है। तो इसीलिए हमारे हमारे डीएनए को मोनोसिस्ट्रॉनिक कहा जाता है, रिमेंबर दिस, आर डीएनए इज मोनोसिस्ट्रॉनिक। व्हाई? बिकॉज वन फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए वन जीन कोड्स फॉर वन प्रोटीन, व्हेरएज यूकैरियोटिक इज पॉलीसिस्ट्रॉनिक, बिकॉज उनका बहुत छोटा डीएनए होता है तो उनके एक ही फ्रेगमेंट जो डीएनए का होता है वो पूरा का पूरा सारे एक प्रोटीन कोड कर देता है। बट इट क्लियर? नाउ कमिंग टू, चलो लेट्स टॉक अबाउट कि मैंने अभी कहा आप लोगों को कि प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है, प्रोटीन सिंथेसिस हो रहा है, रिक्वायरमेंट है बॉडी की प्रोटीन की, तो प्रोटीन बन रहा है। से लेट्स टेक एन डाइजेशन का एग्जांपल, अभी मेरे पेट में डाइजेशन हो रहा है, मुझे सर्टेन एंजाइम्स की जरूरत है, तो वो एंजाइम अभी सेल के पास इंफॉर्मेशन है, सेल हैज न्यूक्लियस एंड न्यूक्लियस के अंदर डीएनए है, वो डीएनए के ऊपर एक पर्टिकुलर कोई तो फ्रेगमेंट है, वो स्पेसिफिक एंजाइम बनाने की उसके पास इंफॉर्मेशन है, वो प्रोटीन कोड करेगा और वो प्रोटीन एंजाइम बन जाएगा। ओके? तो वो फ्रेगमेंट क्या करेगा, प्रोटीन कोड करेगा, बट प्रोटीन कोड करने के लिए, ये जो प्रोटीन बनने के लिए प्रोसेस क्या है, वो डीएनए कैसे वो प्रोटीन कोड करेगा, तो वो प्रोसेस को हम कहते हैं सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस। दैट प्रोसेस ऑफ मेकिंग अ प्रोटीन यूजिंग द दैट एंटायर प्रोसेस इज सेड टू बी सेंट्रल डॉग्मा फॉर प्रोटीन सिंथेसिस। नाउ व्हाट इज द सेंट्रल डॉग्मा फॉर प्रोटीन सिंथेसिस, हाईलाइट माय वर्ड्स, प्लीज रिमेंबर इट वेरी केयरफुली, ईच एंड एवरी वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट। आई नो द इंफॉर्मेशन इज ऑन डीएनए, आई सेड मेरे मुझे जो एंजाइम चाहिए या जो प्रोटीन चाहिए उसका इंफॉर्मेशन मेरे पास डीएनए में मेरे सेल के अंदर प्रेजेंट है। आई एम टॉकिंग अबाउट यूकैरियोटिक राइट नाउ। तो डीएनए के अंदर जो इंफॉर्मेशन है वो पहले कन्वर्ट हो जाएगी एमआरएनए में, तो द डीएनए इज गोइंग टू कॉपी इट्स इंफॉर्मेशन इन ऑन एमआरएनए। जैसे कि लेट्स टेक एन एग्जांपल, अभी कि मैं इंग्लिश में बात कर रही हूँ, मैं इंग्लिश में बात कर रही हूँ और मैं बात कर रही हूँ, आप सपोज यू पीपल आर इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू आर, लेट्स टेक आई एम टॉकिंग इन हिंदी, सपोज मैं हिंदी में बात कर रही हूँ और आप लोग फॉरेनर है मेरे सामने, ओके, आप लोग फॉरेनर हो मेरे सामने, आपको मेरी हिंदी लैंग्वेज समझ में नहीं आती, तो वो हिंदी लैंग्वेज को इंग्लिश में कन्वर्ट करने के लिए मुझे एक पर्सन हु कैन ट्रांसलेट, आई नीड दैट, तो मुझे ट्रांसलेट करना है। तो इसका मतलब डीएनए के पास जो इंफॉर्मेशन है वो डायरेक्ट प्रोटीन में नहीं कन्वर्ट हो पा रही, मतलब डायरेक्ट इंग्लिश में मैं जो बोल रही हूँ इंग्लिश वाला जो बंदा है उसे समझ में नहीं आ रही है, तो इसलिए उसे मुझे ट्रांसलेट करनी है, तो पहले डीएनए की इंफॉर्मेशन कॉपी होती है। तो व्हाटएवर हिंदी इज देयर दैट गेट्स फर्स्ट कॉपीड इन द फॉर्म ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, तो उसी तरह डीएनए की इंफॉर्मेशन पहले एमआरएनए में कॉपी होती है, वैसे के वैसे कॉपी होती है, और फिर एमआरएनए की इंफॉर्मेशन जो अब कॉपी हो चुकी है डीएनए की इंफॉर्मेशन एमआरएनए में, वो ट्रांसलेट हो जाएगी, उसको प्रोटीन में कन्वर्ट किया जाता है। सिंपल एग्जाम्पल, अगेन आई रिपीट, मेरे सामने अगर कोई इंग्लिश बात करने वाला है, मैं हिंदी में बात कर रही हूँ, उसे हिंदी समझ में नहीं आ रही है, तो पहले उसे ट्रांसलेट किया जाएगा, उसे कॉपी किया जाएगा इंग्लिश में, फिर उसे ट्रांसलेट करके हिंदी इंग्लिश में कन्वर्ट किया जाएगा और वो अब वो समझ पाएगा बंदा। उसी तरह डीएनए से प्रोटीन बनने का प्रोसेस होता है, उसे हम सेंट्रल डॉग्मा कहते हैं। पहले जो भी डीएनए पे जीन है, स्पेसिफिक जीन,
उसके ऊपर एक स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन है, वो इंफॉर्मेशन, वो फ्रेगमेंट की इंफॉर्मेशन कॉपी होती है एमआरएनए में। वो प्रोसेस जो कॉपी कर रहा है इंफॉर्मेशन को, कॉपी एज इट इज हो रही है बट कन्वर्ट हो रही है एमआरएनए में, से हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। दैट प्रोसेस वेर इन डीएनए का इंफॉर्मेशन कॉपी होता है एमआरएनए में, वो प्रोसेस को हम ट्रांसक्रिप्शन कहते हैं। और ये प्रोसेस होता है न्यूक्लियस में सेल के। अब सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर डीएनए, डीएनए पे जो इंफॉर्मेशन है वो एक पर्टिकुलर फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए की इंफॉर्मेशन हमें राइट नाउ कंसिडर करनी है, क्योंकि हमें एक पर्टिकुलर एंजाइम चाहिए। तो वो फ्रेगमेंट क्या, वही पर्टिकुलर फ्रेगमेंट, उतना ही फ्रेगमेंट क्या होने वाला है, कॉपी होने वाला है इन द फॉर्म ऑफ एमआरएनए। और वो एमआरएनए में कॉपी होगा, वो प्रोसेस को हम कहते हैं ट्रांसक्रिप्शन। वो प्रोसेस को हम कह रहे हैं ट्रांसक्रिप्शन। ये हो कहां रहा है, वेयर इज इट हैपनिंग इन द सेल, इट इज हैपनिंग इन द सेल, इन द न्यूक्लियस, इनसाइड द न्यूक्लियस। ओके, सो सेल के न्यूक्लियस के अंदर ट्रांसक्रिप्शन होता है, डीएनए की इंफॉर्मेशन एमआरएनए में कन्वर्ट। तो अब जो फ्रेगमेंट था उतना ही, यहाँ पूरा डीएनए नहीं, जितना फ्रेगमेंट जीन का वो एंजाइम कोड करने वाला था उसकी बात कर रहे हैं, जो कोड करने वाला था उसकी बात कर रहे हैं। तो वो फ्रेगमेंट अब एमआरएनए के में कन्वर्ट हो गया, अब एमआरएनए बन गया, मतलब डीएनए का इंफॉर्मेशन उसने कॉपी करके लिया, बस कॉपी करके। बट अब ये एमआरएनए प्रोटीन नहीं है, ये कॉपीड इंफॉर्मेशन ऑफ डीएनए, जो डीएनए प्रोटीन कोड कर सकता है उसकी इंफॉर्मेशन को एमआरएनए को ने कॉपी करके अपने आप में ले। अब ये एमआरएनए आगे जाके प्रोटीन बना सकता है। तो वो प्रोसेस जो एमआरएनए से प्रोटीन बनता है, वो प्रोसेस को ट्रांसलेशन कहा जाता है। दैट प्रोसेस इज सेड टू बी एज ट्रांसलेशन। एंड वेयर डज दिस हैपन, अब जब ट्रांसक्रिप्शन से एमआरएनए बना, वो न्यूक्लियस के अंदर बना, वो न्यूक्लियस के पोर में से बाहर निकलता है, द एमआरएनए कम्स आउट इन द सेल ऑफ साइटोप्लाज्म के अंदर, सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर। नाउ दैट एमआरएनए कम्स आउट आफ्टर ट्रांसक्रिप्शन, और अब साइटोप्लाज्म में, सेल के साइटोप्लाज्म में हमारा ट्रांसलेशन प्रोसेस होता है। एंड दिस ट्रांसलेशन प्रोसेस इज व्हाट इज नथिंग बट एमआरएनए से प्रोटीन बनाने। बट आज के लिए हम ये पूरा नहीं देखने वाले, आज हम जो फोकस करने वाले हैं वो है हमारे ट्रांसक्रिप्शन के ऊपर, कि ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस इतना सिंपल, एक एरो में बता रही हूं मैं आपको, कि डीएनए गेट्स कन्वर्टेड टू एमआरएनए, डीएनए गेट्स कन्वर्टेड टू एमआरएनए, उसकी कॉपी और इंफॉर्मेशन, तो वो प्रोसेस को ट्रांसक्रिप्शन बोल रहे हैं। बट ये प्रोसेस हो कैसे रहा है इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये प्रोसेस कैसे हो रहा है, लेट्स बिगिन दैट। उसके लिए बहुत सारी चीजें हमें देखनी है। नाउ सबसे पहले, जब मैंने आपको पहली स्लाइड में बताया, तो मैंने कहा कि देयर इज समथिंग कॉल्ड अ सेंट्रल डॉग्मा फॉर प्रोटीन सिंथेसिस, एक पर्टिकुलर पाथ है प्रोटीन बनने का, डीएनए से प्रोटीन बनने का एक पर्टिकुलर पाथ है। आई वांट समबडी टू अनम्यूट योरसेल्फ एंड आंसर माय क्वेश्चन, व्हाट इज द सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस, व्हाट इज दैट पाथ। ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन वहां होता है ना? हाँ, प्रोटीन प्रोटीन सिंथेसिस का सेंट्रल डॉग्मा क्या है? तो पहले डीएनए से एमआरएनए बनेगा, एमआरएनए से बनेगा प्रोटीन। दिस इज व्हाट इज सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस। तो आपको अगर कोई पूछता है व्हाट इज सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस, तो आपने बोलना है व्हाटएवर द इंफॉर्मेशन इज देयर ऑन डीएनए गेट्स कॉपीड ऑन द एमआरएनए एंड दैट गेट्स ट्रांसलेटेड टू प्रोटीन। This is called as central dogma of protein synthesis. ये process है protein synthesis का, DNA to mRNA, mRNA to protein. तो next question अगर कोई आपको पूछता है, then how does mRNA gets formed? So there is a process called transcription, आपने कहना है. So mRNA forms by a process of transcription, DNA to mRNA. The process is called as transcription and it happens in nucleus. उसी तरह अगर कोई आपको बताए फिर प्रोटीन कैसे बनता है, तो वही एमआरएनए फर्दर गेट्स ट्रांसलेटेड टू फॉर्म प्रोटीन इन द साइटोप्लाज्म। दिस इज व्हाट इज सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन पूछता है तो आपने ये दो स्टेटमेंट्स में आंसर करना है, प्रोटीन सेंट्रल डॉग्मा ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस इज डीएनए टू एमआरएनए एंड एमआरएनए टू प्रोटीन, बट डीएनए टू एमआरएनए इज बाय ट्रांसक्रिप्शन एंड एमआरएनए टू प्रोटीन इज बाय ट्रांसलेशन प्रोसेस। And this happens in nucleus and cytoplasm respectively. This is what you should give the answer. Now, can anybody answer me this same question?
Then what is central dogma of protein synthesis? I want somebody to tell me once again whatever I said. Repeat my words. What is central dogma of protein synthesis? Protein banna hai cell mein. So what is the central dogma? Information of DNA gets copied on mRNA. Very good, Janvi. Then? On further synthesis, mRNA is converted into protein. Very good. Which are the process which makes mRNA? What is the process which makes mRNA? Transcription. Okay. And what is the process that makes protein after mRNA from mRNA? Translation. Where does transcription occurs? Nucleus. Where does translation occurs? Cytoplasm. Very good. Okay. So this much is clear. कि अब हमें इतना समझ में आया कि कोई भी प्रोटीन अगर बनना है डीएनए से तो हमें क्या करना है तो डीएनए से mRNA पहले बनेगा ट्रांसक्रिप्शन से mRNA से प्रोटीन बनेगा नाउ आई एम जस्ट रिमेनिंग विद 10 मिनट्स आई एम गोइंग विद वन सिंगल रिक्वायरमेंट्स आज बात करूंगी रिक्वायरमेंट्स बात करने के बाद चिल्ड्रन अगर कट हो जाता है ना तो कल ये रिक्वायरमेंट्स अच्छे से बाय हार्ट करके आना क्योंकि प्रोसेस स्टार्ट नहीं करूंगी इट इज वेरी वेरी डिफिकल्ट टॉपिक ऑफ एंटायर सिलेबस सबसे ज्यादा डिफिकल्ट टॉपिक है इसको आपको थोड़ा थोड़ा समझाऊंगी तो अच्छे से समझेगा ओके नाउ कमिंग बैक आई एम टॉकिंग अबाउट रिक्वायरमेंट्स ओके कि ये ट्रांसक्रिप्शन के लिए क्या क्या लगने वाला है तो रिक्वायरमेंट्स आप यहाँ पे देख सकते हैं रिक्वायरमेंट्स मतलब क्या है तो अगर ट्रांसक्रिप्शन करना है तो ऑब्वियसली सबसे पहले तो डीएनए लगने वाला है किसका ट्रांसक्रिप्शन कर रहे हो डीएनए का कर रहे हैं डीएनए से एमआरएनए बन रहा है ना तो सबसे पहले रिक्वायरमेंट क्या है एक डीएनए का सिक्वेंस सिक्वेंस क्यों बोल रही हूँ कि पूरा डीएनए नहीं एक पर्टिकुलर फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए वही सिर्फ लगने वाला है क्योंकि जो प्रोटीन बनने वाला है वो फ्रेगमेंट ऑफ डीएनए से बनने वाला है वो सिक्वेंस से बनने तो हमें लगने वाला डीएनए सिक्वेंस उसके बाद हमें क्या लगने वाला है हमें लगने वाला है अभी आप समझो मत ये प्रमोटर क्या है ये मैं बाद में बताऊं हमें लगने वाला है प्रमोटर उसके बाद हमें लगने वाला है प्रमोटर अब प्रमोटर क्या है वो मैं बताऊं उसके बाद हमें लगने वाला है स्ट्रक्चरल जीन ये भी क्या है वो भी मैं बताऊं आप कुछ मत अंधाधुन से ये वर्ड्स को याद रखो डीएनए सिक्वेंस प्रमोटर स्ट्रक्चरल जीन लगने वाला है फिर हमें टर्मिनेटर भी लगने वाला है किसी को हम टर्मिनेटर बुला रहे अब वो भी लगने वाला है फिर हमें आरएनए पॉलीमरेज लगने वाला है एज वर्ड है तो हमें समझ में आता है ये एंजाइम तो आरएनए पॉलीमरेज लगने वाला है फिर हमें डीएनटीपीज लगने वाला है डीएनटीपीज से भी हमें समझ में आता है ये नाइट्रोजन न्यूक्लियोटाइड से जैसे कि नाइट्रोजन बेस पेज है एडेनिन न्यूक्लियोटाइड थायमिन न्यूक्लियोटाइड वो है फिर टर्मिनेशन फैक्टर ये भी क्या है मैं बाद में बताऊंगा इनिशिएशन फैक्टर तो हमें ये सारी चीजें लगने वाली है द रिक्वायरमेंट इज डीएनए सीक्वेंस प्रमोटर इनिशिएशन फैक्टर स्ट्रक्चरल जीन टर्मिनेटर टर्मिनेशन फैक्टर आरएनए पॉलीमरेज एंड डीएनटीपीज व्हिच इज न्यूक्लियोटाइड अब नेक्स्ट यही अथर्व कितने बार जाकर आता है यार इसका कनेक्शन प्रॉब्लम है क्या ओके नाउ लेट्स टॉक अबाउट रिक्वायरमेंट्स वंस अगेन इन फ्रंट ऑफ यू कैन सी दीज आर द सेम रिक्वायरमेंट जो मैंने वहां पे डिस्कस की promoter structural gene terminator initiation factor termination factor then rna polymerase is sare same requirements going to next slide children main aapko kyun ye sari cheeze aaj bata rahi hu kyunki main process aaj nahi bataungi aap confused ho jaoge aapne se ek bar read karke yaad rakhna hai kal ke liye yaad rakh ke aaoge to samajh mein aayega sab ha ab hum baat karte hain next ki promoter hota kya hai what is promoter see children अगर मैंने यहाँ पे एक पेन लेकर मैंने ड्रॉ किया why am I not getting that pen? Okay. Now suppose I got this DNA का फ्रेगमेंट जो सीक्वेंस को मुझे कोड करना है तो ये सीक्वेंस पे क्या है जी है सी है टी है ए है that's all. मेरे पास सिर्फ 6 मिनट है इसलिए I'm just writing this. तो ये सीक्वेंस जो डीएनए के ऊपर है ये स्टार्टिंग का सीक्वेंस है ये सीक्वेंस कहाँ पे है This is at 5' end. Suppose I'm just telling you, because DNA, you know, one strand is 5' end to 3' end. So, my first initial sequence GCT is at the 5' end. So, this sequence, which beginning me hota hai, 5' side me hota hai, wo sequence ko hum promoter kehte hain. Yahi sequence hoga, ye nahi bol rahi hu main. Main example deke bol rahi hu. Koi bhi sequence ho sakta hai, but jo 5' end ki taraf hai,
अपस्ट्रीम जिसे हम कर रहे हैं, अपस्ट्रीम मतलब डीएनए के पाइप फ्रेम्स एंड की तरफ है, वो सीक्वेंस के जगह एक एंजाइम आकर बाइंड हो सकता है जिसे हम कहते हैं आरएनए पॉलीमरेज। ये सीक्वेंस पे एक एंजाइम आकर बाइंड हो सकता है जिसे हम कहते हैं आरएनए पॉलीमरेज। तो ये सीक्वेंस जो 5 प्राइम साइड में है जिसे हम कह रहे हैं आप अपस्ट्रीम, और यही सीक्वेंस पे आके हमारा आरएनए पॉलीमरेज बाइंड होता है, वो सीक्वेंस को हम प्रोमोटर कहते हैं। तो वो हम डीएनए की बात कर रहे हैं, वो फ्रेगमेंट की बात कर रहे हैं जो हमें प्रोटीन देना है। वो फ्रेगमेंट पे 5 प्राइम एंड पे क्या है, तो है प्रमोटर रीजन। प्रमोटर रीजन इज नथिंग बट अ सीक्वेंस विच कैन बाइंड टू आरएनए पॉलीमरेज, और ये सीक्वेंस अक्सर 5 प्राइम एंड पे ही होता है, 3 प्राइम एंड पे नहीं होता है। इट इज ओनली ऑन 5 प्राइम एंड ऑफ द डीएनए। ओके, अब ये हमारा प्रमोटर था। नेक्स्ट लेट्स टॉक अबाउट व्हाट इज द टर्मिनेटर देन। अब यही सीक्वेंस अगर मैंने लिया जिसपे 5 प्राइम एंड पे मेरा था प्रमोटर, जिसे मैं अभी पी लिख रही हूं, तो उसका 3 प्राइम एंड जो है इस रीजन में, हमारे पास जो सीक्वेंस होता है, लेट्स टेक ए, लेट्स टेक टी, लेट्स टी, जो भी सीक्वेंस है 3 प्राइम एंड की तरफ, ये सीक्वेंस को हम कहते हैं टर्मिनेटर। और ये सीक्वेंस जो टर्मिनेटर है, ये स्मॉल सीक्वेंस है जो कि हमें एक आजादी देता है जहां पे हमारा एक फैक्टर आके बाइंड हो सकता है। जैसे एंजाइम रहता है उसी तरह वन फैक्टर इज देयर, और स्मॉल फैक्टर इज देयर, वो फैक्टर कौन सा है, टर्मिनेटर फैक्टर, यहाँ पे आके जुड़ सकता है, वो टर्मिनेटर फैक्टर यहाँ पे आके जुड़ सकता है, जो इस सीक्वेंस को हम कह रहे हैं टर्मिनेटर, जो कि 3 प्राइम एंड की तरफ है और वो एंड साइड में है, डीएनए के 3 प्राइम एंड साइड में है, इसीलिए हम इसे डाउनस्ट्रीम कह रहे हैं। तो वो सीक्वेंस ऑफ द डीएनए